नमस्कार दोस्तों, मैं आर के यादव, हेल्थ एंड कैरियर काउंसलर, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल AWPL एजुकेशन में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। साथियों, अगर आप श्वास की समस्या से परेशान हैं, कफ की समस्या से परेशान हैं, काफी दवाइयां ले चुके हैं लेकिन फिर भी आपको राहत नहीं मिली है, तो आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन लेकर आया हूं। अगर आप सांस की समस्या से परेशान हैं तो एक बार इस प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करके देखें, आपको 100% फायदा मिलने वाला है। साथियों, पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, श्वास की समस्या में AWPL के जो प्रोडक्ट इस्तेमाल करवाते हैं उसमें सबसे पहला प्रोडक्ट आता है कफ डॉग रस। साथियों, ये प्रोडक्ट किसी भी प्रकार की खांसी जैसे कि काली खांसी, सूखी खांसी, फेफड़ों में जमे हुए कफ का रामबाण इलाज करता है। साथ ही ये प्रोडक्ट श्वास जैसी समस्या को जड़ से खत्म करता है। साथियों, श्वास की समस्या में AWPL के जो प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन देते हैं उसमें अगला प्रोडक्ट आता है इम्यूनोडॉग रस। साथियों, ये प्रोडक्ट शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। भूख न लगना, सिर दर्द, साइनस, कमजोरी, जुखाम, गैस, खुजली, अस्थमा, टीबी और किसी भी प्रकार की एलर्जी में सहायक होता है। साथ ही ये प्रोडक्ट श्वास जैसी खतरनाक बीमारियों में लाभदायक होता है। साथियों, श्वास की समस्या में AWPL के जो प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन देते हैं उसमें अगला प्रोडक्ट है पंच तुलसी ऑयल। साथियों, ये प्रोडक्ट 5 प्रकार की तुलसी का अर्क होता है जो बॉडी के इम्यून सिस्टम को ठीक करता है, बॉडी से टॉक्सिन को बाहर निकालता है। बार बार जुकाम होना, दूषित पानी से होने वाले रोग, डेंगू, टाइफाइड, पीलिया, पेशाब में परेशानी, शरीर में खुजली, त्वचा में दाने होना, त्वचा रोग, गैस, पेट दर्द जैसी समस्या, श्वास जैसी समस्या, इस प्रकार की 200 बीमारियों को दूर करता है। साथियों, श्वास की समस्या में AWPL के जो प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन देते हैं उसमें सबसे लास्ट प्रोडक्ट है थंडर ब्लास्ट रस। साथियों, ये प्रोडक्ट श्वास जैसी समस्या में लाभदायक होता है। साथ ही ये प्रोडक्ट सेक्स पावर, सिगर पतन, नपुंसकता, शारीरिक और मानसिक कमजोरी, नसों की ब्लॉकेज को खोलना, लकवा, पैरालाइज, ब्रेन हेमरेज, डायबिटीज आदि सभी समस्याओं में लाभदायक होता है। तो साथियों, इस प्रकार से श्वास की समस्या में अच्छा रिजल्ट लेने के लिए AWPL के ये 4 प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन करके देते हैं। उम्मीद करता हूं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को जरूर दबा दें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। अगर आप AWPL का कोई भी प्रोडक्ट अपने घर पर मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर जो हमारे नंबर दिए हैं उस पर अभी हमें कॉल करें। धन्यवाद।